Hello students, in this video we will discuss about the recording of the blood pressure measurement by auscultatory method. So in the auscultatory method we require the स्टेथोस्कोप. ये जो स्टेथोस्कोप है इसकी भी ज़रूरत पड़ती है हमें अपार्ट फ्रॉम दिस स्फिग्मोमैनोमीटर. चूँकि ऑस्कल्टेट करते हैं इसलिए हम इसमें इस स्टेथोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है. साउंड्स को हम ऑस्कल्टेट करते हैं. सो द सेटिंग विल बी द सेम एज दैट ऑफ द पैल्पेटरी मेथड, दैट दिस विल बी द मर्करी मैनोमीटर एंड दिस मर्करी मैनोमीटर विल बी कनेक्टेड थ्रू दिस रबर ट्यूब विद दैट ऑफ द आपका जो इंफ्लेटेबल रबर कफ है उसी तरह से बना होगा हमारा. द सेम प्रोसीजर की द लोअर एज जो होगा हमारा ऑफ द कफ शुड बी अप्रॉक्सीमेटली 1 इंच above द क्यूबाइटल फोसा एंड इट शुड अकोमोडेट one finger. ओके. एंड वन मोर प्रिकॉशन वाइल डूइंग द ऑस्कल्टेटरी मेथड इज दैट ये जो आपका जो रबर ट्यूब्स हैं, रबर ट्यूब्स आपके वो क्या होगा बीच में नहीं आएगा. ये आपको साइड में रखिएगा सो दैट कि यहाँ पे हमें जो स्टेथोस्कोप का डायफ्राम लगाना होगा ना यहाँ पे, तो उसके लिए हमें स्पेस रहेगा. ठीक है. सो वी विल यूज़ द स्टेथोस्कोप. तो इसमें हम स्टेथोस्कोप लगाने के पहले हम यहाँ पे जो ब्रैकियल आर्टरी होता है क्यूबाइटल फोसा में उसको हम फील करते हैं. सो इट इज़ फेल्ड फर्स्ट जस्ट स्लाइटली मीडियली होता है ब्रैकियल आर्टरी. सो इट इज़ फेल्ड हेयर. अब हम यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे डायफ्राम ऑफ द स्टेथोस्कोप को लगा देते हैं इस तरह से. और ये जो हमारा ईयर नॉब है, ये ईयर नॉब को हम कैसे लगाते हैं, ये फॉरवर्ड एंड मीडियली रहेगा. ठीक है. इस तरह से होगा फॉरवर्ड एंड मीडियली आपका ईयर्स में आपके इंसर्ट होंगे. ठीक है. ये आपको पिछले क्लास में बताया था मैंने. इस तरह से इंसर्ट होंगे आपके ईयर्स में. तो मैंने इसको इंसर्ट कर लिया. सो नाउ वी विल डू द ऑस्कल्टेटरी मेथड. ये हमारा स्विच ऑन किया हुआ है हमारा मर्करी मैनोमीटर. अब इसको हम क्या करेंगे, अब हम प्रेशर देंगे. इसमें आपको करने से पहले एक बार आपको ब्रीफ कर देता हूँ कि इसमें हम क्या करेंगे. प्रेशर देंगे, इसको प्रेशर देंगे. जब प्रेशर देंगे तो ये क्या होगा, प्रेशर हमारा जो मर्करी कॉलम होगा वो राइज़ करेगा, एक राइज़ करेगा. तो इनिशियली हमें अभी जो होता है जब डिफ्लेटेड स्टेट में जीरो पोजीशन पे है तो क्या हमें कोई साउंड आपको सुनाई नहीं देगा, है ना. इनिशियली स्टेथोस्कोप से आपको कोई साउंड सुनाई नहीं देगा. तो एक पॉइंट पे इसको हम बढ़ाते जाएंगे. एक पॉइंट पे आकर ये किसी भी एक पॉइंट पे आकर एक आपको ग्रेजुएशंस पे आकर या आपको साउंड स्टार्ट हो जाएगा सुनना. तो एक तो स्टार्ट हुआ, फिर उसको हम बढ़ाते जाएंगे तो आपको साउंड का इंटेंसिटी एंड पिच ये आपको चेंज होगा. ठीक है. क्वालिटी ऑफ द साउंड विल चेंज बट द साउंड विल कंटिन्यू टू बी हर्ड. साउंड आपको सुनाई देता रहेगा. सपोज दैट 80 पे आपको स्टार्ट हुआ था सुनना, तो आपको लगातार आपको सुनाई देता रहेगा. तो एक पॉइंट पे आकर ये बंद हो जाएगा. सपोज दैट यहाँ पे आपको 130 पे आकर ये बंद हो गया. ठीक है. तो 130 पे जो बंद होगा तो इसका मतलब 80 से शुरू हुआ था और 130 तक आपको साउंड सुनाई देते रहा. ठीक है. नाउ व्हाट वी विल डू दैट 130 तक अगर आपको सुनाई दिया है तो उसको हम 30 to 40 मिलीमीटर मर्करी हम ऊपर करते हैं. सपोज 130 था तो हम 160 या 170 तक हम ऊपर लेके जाएंगे. ठीक है. क्यों? चूँकि इसमें ऑस्कल्टेटरी गैप का प्रॉब्लम होता है, उसको रूल आउट करने के लिए इसको हम रेज करते हैं. क्योंकि अगर बीच में और कोई साउंड होगा तो हमें पता चल जाएगा. लेकिन नॉर्मल केसेस में क्या होता है, आपको 130 पे अगर ख़त्म हुआ था तो उसके ऊपर में कोई साउंड सुनाई नहीं देगा, आप कितना भी ऊपर करेंगे. ठीक है. तो एक पॉइंट पे आकर आपको 130 पे बंद हुआ था, आपने 30 to 40 मिलीमीटर आपने ऊपर किया. उसके बाद हम क्या करेंगे, हम रिलीज़ करेंगे प्रेशर को. जैसे रिलीज़ करेंगे प्रेशर तो आपको 170 पे तो आपको नहीं सुनाई दे रहा था, तो आपको एक पॉइंट पे फिर उसी पॉइंट पे जिस पॉइंट पे ये बंद हुआ था उसी पॉइंट पे दोबारा आपको साउंड सुनाई देने लगेगा. तो जहाँ पे आपको दोबारा सुनाई दे रहा है, द पॉइंट ऑफ रीअपियरेंस ऑफ द साउंड विल बी टेकन एज द सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर. ठीक है.
तो उसके बाद हम नीचे डिफ्लेक्ट करते जाएंगे तो आपको साउंड कंटिन्यूअसली सुनाई देगा और एक पॉइंट पे आकर दोबारा फिर से बंद हो जाएगा। उसी पॉइंट पे जहाँ पे आपको स्टार्ट हुआ था वहीं पे आकर दोबारा ये डिसअपियर हो जाएगा साउंड या मफल्ड हो जाएगा साउंड, ठीक है। तो उसको हम डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर ले लेते हैं। तो जैसे आपको डायस्टोलिक मिल गया, आपको रिलीज़ कर दिए प्रेशर इमीडिएटली 0 तक, सो दैट कि पेशेंट को डिस्कम्फर्ट नहीं हो। सो नाउ विल डिमॉन्स्ट्रेट, ठीक है। अब हम प्रेशर हम दे रहे हैं इस एयर पंप के थ्रू, एयर पंप के थ्रू प्रेशर हमने क्लॉकवाइज बंद किया इसको। जैसे हम प्रेशर पंप को देंगे तो ये हमारा एयर कॉलम, मरकरी कॉलम बढ़ना, देखिए बढ़ना शुरू हो गया। अभी हमें कोई साउंड सुनाई नहीं दे रहा है ना, स्टेथोस्कोप से हम यहाँ पे लगाया हुआ हमने और हमें कोई साउंड सुनाई नहीं दे रहा, अभी भी नहीं सुनाई दे रहा, नहीं सुनाई दे रहा, नहीं सुनाई दे रहा। हाँ, यहाँ पे आके स्टार्ट हो गया हमें सुनना, है ना। तो 80 पे हमें सुनाई दे रहा है, अभी भी कंटिन्यूसली सुनाई दे रहा है, हमें सुनाई दे रहा है। एक पॉइंट पे आकर ये हमें क्या होगा, दोबारा बंद हो जाएगा सुनाई देना। तो 130 पे ये आपको बंद हो गया, ये 130 पे हमारा सुनाई नहीं दे रहा है मुझे। अब ऊपर हम 30 to 40 मिलीमीटर और ऊपर करेंगे, 160 तक हमने कर लिया बस। उसके बाद फिर हम नीचे लेके जाएंगे तो उसी पॉइंट में दोबारा हमें साउंड सुनाई देगा। नीचे कीजिए, नीचे कर रहे हैं हम एट द रेट ऑफ 2 to 4 मिलीमीटर पर सेकेंड। नीचे हम करते जाएंगे, नीचे हमने किया, देखिए 130 पे फिर से हमें सुनाई देना शुरू हो गया। तो ये हमारा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर हो गया। फिर हमारा कंटिन्यूसली हमें सुनाई दे रहा है। फिर 80 पे आकर हमें फिर से बंद हो गया सुनाई दे रहा है, या मफल्ड हो गया या बंद हो गया, तो वो पॉइंट को हम डायस्टोलिक बीपी ले जाएंगे। जैसे हमें मिल गया डायस्टोलिक, हम 0 पे कर देंगे इमीडिएटली, ठीक है। तो एक पॉइंट पे हमें क्या हुआ, 80 पे सुनाई देना स्टार्ट हुआ था और 130 पे आकर हमें बंद हो गया। इस बीच में कंटिन्यूसली साउंड सुनाई दे रहा था, ठीक है। तो हमें इससे 30 to 40 मिलीमीटर ऊपर करते हैं तो अवॉइड द एनी ऑस्कल्टेटरी या साइलेंट गैप, ठीक है। तो इस तरह से हम हमारा ब्लड प्रेशर कितना हो गया, 130/80 मिलीमीटर मर्करी। इस तरह से हमारा इसमें क्या आता है, हमारा एडवांटेज क्या है कि इसमें हमें सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक दोनों ब्लड प्रेशर मिलता है, ठीक है। और क्या है, इसमें इसका जो रीडिंग्स होते हैं थोड़ा ज़्यादा एक्यूरेट मिलते हैं, ठीक है। सिस्टोलिक जो आपको पैल्पेटरी मेथड में सिस्टोलिक बीपी मिला था उससे थोड़ा ज़्यादा 5 to 10 मिलीमीटर मर्करी ज़्यादा मिलता है एंड इसका एक्यूरेसी थोड़ा ज़्यादा है, ओके, इस ऑस्कल्टेटरी मेथड पर। लेकिन डिसएडवांटेज क्या है कि अगर हमने पैल्पेटरी मेथड पहले नहीं किया तो हो सकता है कि हमें इसमें ऑस्कल्टेटरी गैप मिल जाए। सपोज दैट किसी बंदे ने 130 तक रेज किया था प्रेशर, उसके ऊपर उसने किया ही नहीं, यहाँ पे बंद हो गया साउंड, उसको सुनाई देना। उसके ऊपर उसने सोचा कि यही लास्ट है, ये आपको सिस्टोलिक बीपी हो गया, उसके ऊपर नहीं किया तो क्या होता है, वो आपको 130 उसने ले तो लिया। हो सकता है किसी हाइपरटेंसिव पेशेंट्स में क्या होता है कि 130 तक तो बंद हो गया लेकिन बीच में ऊपर में साइलेंट है, बीच में फिर से ऊपर में 150 के पास दोबारा आपको साउंड सुनाई दे सकता है। तो इसका मतलब ये आपको सिस्टोलिक बीपी 150 था, 130 नहीं था, तो ये साइलेंट गैप इसमें हो सकता है। इसलिए हम इसमें बोलते हैं कि 30 to 40 मिलीमीटर मर्करी हम ऊपर करते हैं। या आपने पैल्पेटरी मेथड में जितना आपका बीपी आया था, कितना आया था हमारा, 122 आया था, तो उससे हमें लगभग 30 to 40 मिलीमीटर मर्करी और ऊपर कर दीजिए, ठीक है। तो इस तरह से हम ऑस्कल्टेटरी गैप को हम अवॉइड कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हमें ये हमारे ब्लड प्रेशर ऑस्कल्टेटरी मेथड से लेना है। तो ये हमारा एडवांटेज हो गया और डिसएडवांटेज। और एडवांटेज तो आपको बताया दिया कि इसमें दोनों ब्लड प्रेशर आते हैं और एक्यूरेट होता है। और डिसएडवांटेज क्या है कि इसमें ऑस्कल्टेटरी गैप मिल सकता है ना, और ऑस्कल्टेटरी गैप मिल सकता है, ठीक है। और दैट्स ऑल। और इसमें थोड़ा ज़्यादा आपको एक्सपर्टाइज की ज़रूरत है, ओके। दैट्स ऑल फॉर दिस आपको ऑस्कल्टेटरी मेथड। और इसका एक प्रिंसिपल ये था हमारा कि जब हम प्रेशर इसमें हम देते हैं एयर बल्ब से, तो ये जो हमारा इन्फ्लेटेबल रबर इसके अंदर में बैग था, आपको बताया था जब हमने पार्ट्स बताया था, इन्फ्लेटेबल रबर बैग, इसमें प्रेशर जब जाता है तो ये क्या करता है, जो अंदर में ब्रेकियल आर्टरी है उसको क्या करता है, ऑब्स्ट्रक्ट करता है। तो एक पॉइंट पे जाकर जहाँ पे सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर था वहाँ पे कम्प्लीटली ये क्या करता है, कोलैप्स हो जाता है आर्टरी, ठीक है। जब कोलैप्स हो जाएगा तो क्या होगा, जब कोलैप्स हो जाएगा तो क्या होगा आपको, मतलब कि ऑब्स्ट्रक्ट हो गया कम्प्लीटली, ब्लड फ्लो नहीं हो रहा है। तो हम जब रिलीज़ करते हैं प्रेशर, तो क्या होता है, नैरो पॉइंट में आपको
ये जो ब्रेकियल आर्टरी है नैरोली आपको ओपन हुआ है, तो क्या होगा, रैपिडली आपको गश करता है ब्लड, ओपन जो ब्लड जो है पास करता है, तो जिसके चलते टर्बुलेंस प्रोड्यूस होता है, और यही टर्बुलेंस हम ये स्टेथोस्कोप से हम हियर सुनते हैं, ठीक है। तो दिस इज़ द प्रिंसिपल ऑफ दिस ऑस्कल्टेटरी मेथड ऑफ द ब्लड प्रेशर का ये मेज़रमेंट का ये प्रिंसिपल है। दैट्स ऑल फॉर दिस मेथड। थैंक यू सो मच।